अभी जो डेमो देख रहे हैं आप, तो इसका लाइव डेमो आपके सामने दिख रहा है किस तरह से ये काम कर रहा है अपना। और मेरे हिसाब से 1-1.5 फुट तो गहराई किया है, तो इतना काफ़ी है। आपको क्या लगता है सर? मिट्टी अच्छी उठा रही है। उसका डीजल बढ़ा के देता, थोड़ा सा डीजल बढ़ने लेकिन कड़क मत चालू। हां, कडक मध्ये चालू. मागचे चाके नाही, मागचे चाकं जर आणली असते ना